କରିବା ଚିକେନ୍ ପକୋଡ଼ା। ତ ସେଥିପାଇଁ ମୁଁ ଚିକେନ୍ ଲୁଣ ଲେମ୍ବୁ ହଳଦୀ ତାପରେ ଲଙ୍କାଗୁଣ୍ଡ ଧନିଆ ଗୁଣ୍ଡ ଏଠି ମୁଁ ରାଗ ଲଙ୍କା ୟୁଜ୍ କରିଥିଲି। ତାପରେ ମିଟ୍ ମସଲା ତାପରେ ଚିକେନ୍ ମସଲା तापरे मु ताको गोलैकी भलसे रसुण अदा कंचा लंका को गोटे थर ग्राइंडर कप्रे गोटे थर बास ताको ग्राइंड करदेवे। देखिए तार गोटे दरदर पेस्ट केते सुंदर भाव एटा ही खाइबा को भल लागे देन द पेस्ट। तापर ताको टिके गोलैबा तापर गोटे अंडा मुझे तो देसी अंडा पकई एबे गोटे पछरे गोटे किंतु एमेटे गोटे अंडा पकईकी भलसे ताको गोलैकी 10 मिनिट पर्यंत फ्रिज रे रखि देथि। तापर मु ऐड करथिली कॉर्नफ्लोर जोटा कि मु क्लिप नै पारनी। तापर लंका गुंड एटा काश्मीर वाला आपण चाहिले किछि पकई पारिबे अलगा कलर। तापर बेसन पकईकी ताको गोलै देथिली बस सेतिकी। तापर म ताको फ्रिज मार देथिले गोटे घंटा पे। तापर गरम गरम गोल्डन ब्राउन पर्यंत छान के सर्व करथिले टमाटो केचप सहित।